हेलो दोस्तों, कैसे हो। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर जिसान। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी खराटे की बीमारी से परेशान हैं और आप चाहते हैं कि खराटे आना हमेशा के लिए बंद हो जाए और आप इसको हमेशा के लिए ठीक करना चाहते हैं, तो दोस्तों मैं आज आपको एक ऐसा फार्मूला बताने वाला हूं जिसके इस्तेमाल करने से आपकी इस बीमारी से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, आपको सुबह खाली पेट एक लहसुन की कली लेके उसके 3-4 पीस करके सुबह को गर्म पानी से खाने हैं और रात में जब आप सोने के लिए अपने बेडरूम में जाए आपको सीधा लेटना है और सीधे लेट के 2 ड्रॉप एक नाक में और 2 ड्रॉप एक नाक में आपको रोगन बादाम डालना है। 5 मिनट के लिए सीधा लेट जाना है, सिर्फ 5 मिनट के लिए। जब आपको 5 मिनट के करीब हो जाए तो दोस्तों फिर आपको दाहिनी करवट लेट के सो जाना है। सज्जा हाथ, राइट वाला हाथ आपके सर के नीचे होना चाहिए और फिर आप सो जाए। दोस्तों, ये अमल आप 41 दिन तक करें। 41 दिन करने से आपको खराटे आने से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा।